Bara, I have started the recording, so I will start the presentation today. So when I started off, I thought that this is an important topic, neuroimaging technologies. Or neuroimaging technologies is important in psychiatry because new developments are taking place in this area. The three techniques that are more important in psychiatry these days to understand various emotional and cognitive disorder is MRI, PET scan, SPECT scan, and two additional technologies which are combined with it is electrophysiological techniques, which includes electroencephalography and magnetoencephalography, which is called a MEG. Now these five things, MRI, अगेन जो MRI मशीनें पाकिस्तान में जनरली लगी हुई हैं मेजॉरिटी जगहों पे, उनकी पावर 1 टेस्ला के आसपास है. और साइकाइट्री में अगर हम किसी चीज़ की इटियोलॉजी को देखना चाहें तो 1 टेस्ला इज़ नॉट एनाफ. आई एम स्टिल नॉट श्योर, आई मे बी रॉन्ग, कि वहाँ पे 3 टेस्ला MRI मशीन्स लगी हुई हैं कि नहीं. अगर 3 टेस्ला MRI मशीन्स हों तो एक्चुअली जितनी भी आपकी इमोशनल और साइकाइट्रिक प्रॉब्लम्स हैं उसको देखने के लिए वो बेस्ट ऑप्शन है कि हम उस पे जाएं, कि हम 3 टेस्ला MRI मशीन्स को से एवेलुएट करें. सो 3 टेस्ला MRI, PET scans, SPECT scans, EEG, and magnetoencephalography, 5 things combined together called as neuroimaging techniques. These are the 5 components jinke basis pe schizophrenia, major depressive disorder, bipolar disorder, and other disorders are studied properly. CT scan is not included in it. The reason why the CT scan is only good to rule out some lesions which are again occupying some space, SOL jisko bolte hain. So psychiatry mein when people are not able to afford something then we go for a CT scan, but CT scan never gives us any important significant finding if we are trying to assess schizophrenia or any of the psychiatric morbidity. So this is one of the reason why CT scan is not included in this chapter. And in most of the situation in the exams, we usually now don't ask about CT scan. In a good exam situation, in psychiatric exam situation, the CT scan is not a kind of a investigation which is asked. Same goes for the x-rays as well. So if we'll be able, why is it so? If we are able to see something on the x-ray, like a calcification, right? Or something on the CT scan, like a vascular lesion, or some cerebrovascular accident, like encephalomalacia or anything, then it serves us no purpose because it is not giving us any idea about the psychiatric morbidity. Yes, because of the damage to the brain, the consequently behavioral problems happening, we can correlate them with the intensity of the damage of the brain to a psychiatric morbidity. But ideally, again, in Oxford, they have ruled out the CT scan in this chapter. We will talk in detail about all of these investigations because I love to talk about these investigations. They are important not only academically, but theoretically and clinical viewpoint as well. So if you want to understand ki main agar haath hila raha hoon, to usme mere kaun se jazbaat aur ehsasat shamil hain, uske haath ke hilane mein एग्रेशन कितना है और इमोशनल रिएक्टिविटी कितनी है, देन आई हैव टू गो फॉर स्ट्रक्चरल और फंक्शनल MRI, नॉट एनी अदर इन्वेस्टिगेशन. और अगेन इफ यू गो फॉर अदर इन्वेस्टिगेशंस देन दे आर नॉट गुड फॉर इट. सो सम ऑफ द, दिस इज वन ऑफ द टेबल दैट आई वांट टू शो यू, दैट सम ऑफ द सेंसिटिविटी ऑफ द वेरियस इमेजिंग मोडालिटीज
in aspects of neurophysiology. For us, neurophysiology is more important. So neurotransmitters, if you want to study them, we need PET or MRS, magnetic resonance spectroscopy. If you want to see protein aggregates, then like in dementia or aging process or developmental disabilities, then we need PET scans. If you want to study action potentials, synaptic potentials in the brain, like if somebody is aggressive, somebody is violent, if somebody is having behavior problems, and if you want to study that, then we need MEG and EEG. If you want to study the metabolism, so जब हम हाइपर होते हैं तो हमारे ब्रेन का मेटाबॉलिज्म तेज हो जाता है और अगर हम उसको देखना चाहते हैं तो हमें उसके देखने के लिए हमें मेटाबॉलिज्म को पेट या एमआरआई टेक्निक्स की जरूरत है. इंडिविजुअल ब्रेन स्ट्रक्चर्स कैन बी सीन थ्रू एमआरआई एंड टिश्यू इंटेग्रिटी कैन बी सीन थ्रू एमआरआई. व्हाइट मैटर कनेक्टिविटी कैन बी सीन थ्रू एन एमआरआई. Regional brain functioning, it can be seen through MRI, PET, MEG, and EEG. And brain networks, we need MRI and MEG. Now, I don't know if there is any MEG available in Pakistan or 3T Tesla MRI is available in Pakistan, but I am sure that there is a SPECT machine. There is a SPECT machine as well available, but how much it is utilized in psychiatry in Pakistan, I am not sure about it. But for all theoretical purposes and for all your future prospects, you should be familiar with this table, that if you really want to assess the neurotransmitters and emotionality associated with it, then you should have a PET or MRS. So this table is important. और अगर आपसे एग्जाम में कोई सवाल पूछे, जैसे हम अक्सर कहते हैं कि इन्वेस्टिगेशन आई विल गो फॉर अ सीटी स्कैन ब्रेन. सो द सीटी स्कैन ब्रेन ओनली गिव्स यू अ ब्रीफ आउटलाइन ऑफ सम स्ट्रक्चरल डैमेज टू द ब्रेन विच इज नॉट एन इमोशनल और कॉग्निटिव और एनीथिंग एल्स रिलेटेड टू साइकाइट्री. बट स्ट्रक्चरल ब्रेन डैमेज लीडिंग टू बिहेवियर प्रॉब्लम्स, okay, fine, I'll go for CT scan. But if a patient is having schizophrenia and I want to make sure that there is whatever there is a problem, I will go for an MRI, not CT scan. So most of the time now, we in psychiatry recommend MRI, and MRI also the 3 Tesla, not the routine one. So it is important for you to understand. So इसकी मैं डिटेल आप लोगों को नहीं पढ़ाऊंगा क्योंकि ये डिटेल एक बहुत इसके लिए अगेन वो चाहिए. सो मैं ये चैप्टर को छोड़ रहा हूँ. अगला चैप्टर विच इज मोर इम्पॉर्टेंट एंड द फोकस ऑफ अटेंशन फॉर टूडेज कम्युनिकेशन इज कनेक्टोम. नाउ दिस इज द हेडिंग विच इज गिवन इन ऑक्सफोर्ड टेक्स्ट बुक ऑफ साइकियाट्री Chapter 13, the connectome. Now, what is this connectome? And this is a very, very important chapter as far as if you ask me, because I think this gives us the basis of all psychiatric mobility, which is taking place, which we are seeing in clinical settings. Now, what is connectome? So इसमें ये जो पहला है पैराग्राफ, दिस इज वेरी इंपॉर्टेंट एंड आई विल रीड इट टू यू. द प्रोजेक्ट ऑफ लिंकिंग एनाटॉमिकल फीचर्स ऑफ द ब्रेन टू डिस्टिंक्ट साइकोलॉजिकल एंड कॉग्निटिव प्रोसेसेस हैज बीन अ कोर ऑब्जेक्टिव ऑफ कॉग्निटिव एंड सिस्टम्स न्यूरोसाइंस फॉर वेल ओवर अ सेंचुरी. हम जब सोचना शुरू करते हैं किसी भी चीज के बारे में, तो हमारी सोच का महवर क्या होगा और उस सोच में ब्रेन के कौन से एरियाज इन्वॉल्व होंगे और उसमें कौन से न्यूरोट्रांसमीटर्स काम कर रहे होंगे और उसमें उन एरियाज में न्यूरोट्रांसमिशन का क्या फ्लो होगा, उस सारी चीज़ों को अंडरस्टैंड करना जो है वो शुरू से हम लोगों का ये टारगेट रहा है कि हम उसको अगर अंडरस्टैंड कर लेंगे तो हम मरीज को बेहतर ट्रीट कर लेंगे.
क्योंकि हमें पता होगा जी इस जगह पे ये प्रॉब्लम आ रही है, इस न्यूरोट्रांसमीटर के फ्लो को इतना इम्प्रूव करेंगे तो पेशेंट के सिम्टम्स नॉर्मलाइज हो जाएंगे या ठीक हो जाएंगे या उसकी क्वालिटी ऑफ लाइफ इम्प्रूव कर लेंगे. सो दैट इज अगेन अ डिटेल डिस्कशन ऑफ अनदर पैराडाइम. द एम्फेसिस, अ सेंट्रल गोल हैज बीन द क्रिएशन ऑफ ब्रेन मैप्स that chart the localization of function across the brain areas and systems. The emphasis on building a cognitive anatomy largely defined by place. किसी भी जगह को टोपोग्राफी बोलते हैं. सो मेमोरी बॉडी एक टोपोग्राफिक रिप्रेजेंटेशन है ब्रेन के खास स्ट्रक्चर की, या amygdala एक ब्रेन के टोपोग्राफिकल स्ट्रक्चर का नाम है, वो एक जगह है, उसको हम टोपोग्राफी बोलते हैं, प्लेस. Right, is increasing and supplemented by the recognition that cognitive processes are distributed and involve overlapping sets of often remote anatomical regions. This complementary view emphasizes the need to map relations, topology, उस जगह से उसके इर्द-गिर्द की चीजों का connection और उसमें आपस में उनका reaction और उसके अंदर होने वाले केमिकल चेंजेस. टोपोग्राफिक अगर रिप्रेजेंटेशन हमारे पास होगी तो हम हर चीज को असेस कर लेंगे, गुस्से को, रोने को, उदासी को, ब्लंटिंग को, जज्बातियत से आरी होने को, एपैथी को, एनीथिंग. नाउ दिस इज द रीजन व्हाई दिस कनेक्टोम चैप्टर इज इंपॉर्टेंट. The complementary view emphasizes the need to map relations or connectivity across the brain. The idea that connectivity is essential to understand how brain architecture supports cognitive processing underpins the emerging science of brain networks or connectomics. Now, this is connectomics. So, connectomics ki definition ye hai. कि हम ब्रेन के किसी भी स्ट्रक्चर को, टोपोग्राफिकल स्ट्रक्चर को, लाइक एमिग्डला को, एक प्लेस को देखते हैं, फिर उसके इर्द गिर्द जितनी जगहें हैं उनको देखते हैं और वहां से कौन कौन सी चीजें निकल के उसके अंदर पियर्स कर रही हैं, कैसे वहां पे आ रही हैं, कैसे जा रही हैं, जो आप लोग सारे एम्ब्रियोलॉजी में और बाकी जगहों पर पढ़ते हैं एनाटॉमी में, उस चीज को फंक्शनैलिटी के तौर पर अंडरस्टैंड करने को, उस नेटवर्क को अंडरस्टैंड करने को कनेक्टोमिक्स बोलते हैं. ठीक है, सो दिस इज द फील्ड ऑफ साइंस विच इज प्रोग्रेसिंग इन साइकाइट्री. एज ओरिजिनली डिफाइंड, द कनेक्टोम इज अ कॉम्प्रिहेंसिव मैप ऑफ द स्ट्रक्चरल कनेक्शंस लिंकिंग डिफरेंट एलिमेंट्स ऑफ नर्वस सिस्टम. These elements may correspond to individual microscale neurons or entire macroscale brain areas. This structural map is fundamental for mechanistic account of functional brain activity and connectivity, with structural connections shaping and constraining the response patterns of neurons and brain regions. The study of the structural and functional networks of the human brain comprises the emerging field of human connectomics. Now this human connectomics, जो मैंने ये एक पैराग्राफ आपको पढ़कर सुनाया, this is the crux matter of this chapter, कि हमें ब्रेन के structures को देखना है topographically, फिर उनके connections को देखना है, उन connections के अंदर जो छोटी छोटी चीजें रही हैं उनको देखना है, और हर emotional behavior को स्पेसिफिक इन्वेस्टिगेशंस के बेसिस पे, जो मैंने पीछे आपको बताई मैग, ईईजी, पेट, स्पेक्ट और एमआरआई के बेसिस पे, उसके कनेक्शंस को हाईलाइट करना है और फिर हर बिहेवियर की चीजें हमें पता चल जाएंगी. सो अगर आई डोंट नो आज महविश इधर हैं कि नहीं है, महविश हैं आप? ओके, सो अगर मैं कोई भी चीज राइट असेस करना चाहता हूँ, कि मैं महविश का पूछ रहा हूँ, अब अगर गेम मेरे ब्रेन में मेमोरी का कौन सा कंपोनेंट है जो मुझे ये बताता है कि देयर इज अ पोस्ट ग्रेजुएट ट्रेनी बाय द नेम ऑफ महविश, वेयर शी इज प्लेस्ड,
and how she reacts with me. All of those things, I can trace it out through the human connectomics. And if I'll be able to trace them out, and if there is some deviation in the problem, like behavior, in my interacting with that person, that will be highlighted as human connectomics. So very soon, hopefully in another decade or two decades, we'll be able to assess psychiatric behavior patterns or the disorders with human connectomics, and we'll be able to treat them precisely with the nature that is required. Meri baat ki samajh aayi? Anybody who can raise hands? Connectomics ka pata chala? Ya pehle kisi ne ye padha hua tha? Anybody? Nahi? Meri awaaz aa rahi hai? Okay. मेरी बात समझ आई है मैंने क्या कहा है. कोई भी जो प्रेजेंटर्स लोग पार्टिसिपेट कर रहे हैं. जी सर, ये पहली दफा हम ये सारा कुछ सुन रहे हैं. इससे पहले ये कॉन्सेप्ट वाजंट वेरी फैमिलियर टू अस. ओके, नाउ द पॉइंट इज कि दिस इज द फ्यूचर. फर्स्ट टाइम सुनाई है. पार्डन, ओके, सो आई विल गो बैक. ये कनेक्टोमिक्स का जो चैप्टर है, ह्यूमन कनेक्टोमिक्स का जो चैप्टर है, अगेन ये मैंने एक पैराग्राफ पढ़ा है. मुझे नहीं पता कि आप लोगों को बाकी चैप्टर समझ आएगा कि नहीं आएगा, लेकिन इसका बैकग्राउंड ये है कि शुरू से हम ये पढ़ते आए हैं कि एक न्यूरॉन होता है, ग्लायल सेल्स होते हैं, न्यूरॉन्स के अंदर एक्सॉन्स होते हैं और डेंड्राइट्स होते हैं. और मैं अक्सर अपनी प्रेजेंटेशंस में ये बात कहता था कि अगर आपको एक पिन प्रिक होती है तो आपके 3 मिलियन न्यूरॉन्स इन द ब्रेन आर स्टिमुलेटेड. उन 3 मिलियन न्यूरॉन्स में जो स्टिमुलेट हो रहे हैं, जो यहाँ पे फ्लो ऑफ इलेक्ट्रोकेमिकल ग्रेडियंट है या इलेक्ट्रिकल इम्पल्स है, उसमें अगर एक कनेक्शन खराब हो जाए तो आपके बिहेवियर्स फर्क हो जाते हैं. ठीक है, सो मैं खुशी के मामले में जब मैं खुश होऊंगा, मैं कहकहा मार के हंसूंगा. वो कहकहा जो है वो इस कनेक्टोमिक्स के बेसिस पे कनेक्ट होके ये मुझे बताएगा कि जी इस शख्स में ये न्यूरॉन स्टिमुलेट होते हैं तो ये कहकहा मारता, और जिस शख्स में ये न्यूरॉन्स का चैनल नहीं होगा वो उसी बात पर मुस्कुराता है, और जिस शख्स में ये न्यूरॉन्स के केमिकल्स का कनेक्शन थोड़ा सा ट्विस्टी होगा वो इस पे कोई रिएक्ट नहीं करता. सो हर बिहेवियर, इवन द ह्यूमर, विल बी डिफाइंड ऑन द बेसिस ऑफ ह्यूमन कनेक्टोमिक्स, एंड द ह्यूमन कनेक्टोमिक्स इज द फ्यूचर ऑफ साइकाइट्री. ओके, मूविंग फॉरवर्ड, अब इसमें जो अगली चीज मैं आप लोगों को दिखाना चाहता हूं वो है फ्रॉम द कनेक्टोम टू द ब्रेन डायनेमिक्स. ठीक है, ये सॉरी ये भी मुश्किल है, ये नहीं आपको पता चलना. सो थोड़ा सा इसको ये ओके इसको डिस्क्राइब करते. नाउ this is the diagram which is the key which will be able to make you understand this chapter as a whole and the chapter in the theme of the human connectomics. Do end hain, ek physical and social environment jo hamare psychology aur social paradigm ke upar explain karte hain behavior ko, aur ek genes hai. So mere andar meri maa se jo genes aaye hain, mere baap se jo genes aaye hain, unka combination hai. उन जीन्स में एक खास कनेक्शन है सेल्स का. सो मेरा हर सेल एक खास किस्म का है जो मेरे जीन्स के बेसिस पे एक्सप्रेस हो रहा है. सो मेरी शक्ल ऐसी इसलिए है कि मेरे जीन्स में ऐसी चीजें हैं.
मेरा रंग, मेरा कॉम्प्लेक्शन, मेरे बालों का टेक्सचर, मेरे बालों का स्टाइल, मेरे बोलने का अंदाज, हर चीज प्रिडिक्ट हो रही है जस्ट लाइक अ कंप्यूटर, कि मेरे इस कंप्यूटर में, लैपटॉप में मुख्तलिफ प्रोग्राम्स पड़े हुए हैं, जिस प्रोग्राम को मैं खोलूंगा उसके अंदर मजीद कुछ चीज़ें होंगी। मसलन मैं वर्ड को खोलता हूं तो वर्ड के अंदर एक डॉक्यूमेंट्स हैं, डॉक्यूमेंट्स की हेडिंग्स डली हुई हैं, उन हेडिंग्स को खोलूंगा तो वो एक स्पेसिफिक डॉक्यूमेंट खुलेगा, उस डॉक्यूमेंट के अंदर स्पेसिफिक फाइल होगी। यही चीज़ हमारे जीन के अंदर है। तो हर जीन में एक प्रिडिक्शन है कि अगर ये कॉम्बिनेशन ऑफ प्रोटीन्स एंड अमाइनो एसिड होगा तो ये जीन बनेगा, और अगर ये जीन इस जीन के साथ इस तरह मिलेगा तो इसका रंग भूरा हो जाएगा शख्स का, ये जीन इस तरह मिलेगा तो इसका रंग सांवला हो जाएगा, ये जीन अगर इस तरह हो जाएगा तो इसका रंग गोरा हो जाएगा। नाउ दिस इज द जेनेटिक्स, बेसिस ऑफ जेनेटिक्स। इस बेसिस पे मेरे अंदर जो जीन्स आ रहे हैं वो सारे पीछे से आ रहे हैं। वो जीन्स के बाद जब चंद जीन एक दूसरे के साथ मिल जाते हैं तो इसको हम मॉलिक्यूल का नाम दे देते हैं, या प्रोटियोमिक्स, इस स्टडी को प्रोटियोमिक्स का नाम देते हैं। मॉलिक्यूल एंड द प्रोटियोमिक्स एंड द जीन्स कॉम्बिनेशन टुगेदर गिव्स राइज टू सेल, एंड द सेल is part of the system as a whole. So various cells combined together give rise to a system. Cell के अंदर जो changes आ रही हैं उसको, और जो वो उस पूरे system को changes बना रहा है उसको पढ़ने के लिए हमें connectomics की जरूरत होती है, ठीक है? और इन connectomics के basis पे हम behavior को identify करते हैं, चाहे वो कॉग्निटिव हो, चाहे वो इमोशनल हो, या कोई भी और। और उस बिहेवियर से जब वो सोशल सिचुएशन में जाता है तो वो एक खास तरीके से चलता है, वो साइकाइट्री है और वो ही साइकोलॉजी है, और उसको फिर हम ट्रीट करते हैं। अब यहाँ पे मेरे दिमाग में हमेशा से एक सवाल आता है कि अगर ये सब कुछ एक खास सिस्टम के तहत हो रहा है, जैसे ये मेरे पास लैपटॉप है तो इस लैपटॉप में प्रोग्राम्स तो सारे डले हुए हैं, मैंने वर्ड खोलना है, पावर पॉइंट खोलना है, ये ऑक्सफोर्ड एडोब पे खोलना है, तो ये प्रोग्राम बने बनाए हैं, अल्लाह मियाँ ने मुझे ऐसा बना दिया सो मैं ऐसा ही हूँ और ऐसा ही रहूँगा। लेकिन फिर साइकोलॉजी और सोशल साइंसेस किधर जाएंगी, फिर इन्वायरमेंट किधर जाएगी? सो इस प्रोग्राम के अंदर कुछ चीज़ें मैं अपने हिसाब से टाइप करूंगा और उस डॉक्यूमेंट को बनाऊंगा। ये वो सोशल इंटरेक्शंस हैं जो मेरे पास मुझे चेंज कर देंगे बाकी लोगों से। सो हो सकता है मेरे जैसे जीन्स 10 लोगों के पास हों, लेकिन उन 10 के 10 के एक्सप्रेशन फ़र्क हों, क्योंकि उनकी जो सोशल और साइकोलॉजिकल डोमेन्स थी उनके बेसिस पे उन्होंने जो अपना डॉक्यूमेंट तैयार किया उस 10 के 10 का फर्क था, इसलिए उनके बिहेवियर्स भी फर्क थे, इसलिए उनके इमोशनल रिएक्शंस भी फर्क थे। सो हमें एज अ साइकाइट्रिस्ट इस चीज को अंडरस्टैंड करना है कि कुछ चीजें पीछे से आ रही हैं जो नेचर का हिस्सा है, कुछ चीजें हम मॉडिफाई कर रहे हैं जो नर्चर है, और कुछ चीजें फिजिकल और सोशल एनवायरमेंट में उस नर्चर को मॉडिफाई करके बेहतर कर रही हैं। कुछ पल्ले पड़ा? Anybody? कि कुछ नहीं पल्ले पड़ा? ओके, ये टॉपिक दो हिसाब से इंपॉर्टेंट आप लोगों के लिए, एक एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से कि आइंदा आने वाले एग्जाम्स में मे बी कोई सरफिरा एग्जामिनर आपको इस तरह के सवाल पूछ ले, अगर तो वही बात के टिपिकल बुजुर्ग किताबी जो पुरानी किताबों से रिलेटेड वाले एग्जामिनर्स होंगे तो शायद आप लोग बच के निकल जाएं और बड़े आराम से इम्तिहान पास हो जाए, लेकिन अगर कोई सरफरा एग्जामिनर आ गया और उसने इस किस्म का सवाल पूछ दिया तो अपने कॉन्सेप्ट्स को क्लियर रखें। सो दिस कनेक्टोमिक्स का चैप्टर इज इम्पॉर्टेंट टू अंडरस्टैंड एंड रीड। इसमें एक चीज थोड़ी सी मैं और दिखाना
चाहूंगा। ओके ओके, ये वाला एक डायग्राम। नाउ व्हाई आई एम ट्राइंग टू एक्सप्लेन दिस, व्हाई, बिकॉज आई फील दैट दिस इज इम्पोर्टेंट। एक दफा आप लोग समझ लें तो आने वाले वक्तों में जब आप साइकाइट्री के वो जर्नल्स जो अनफॉर्चुनेटली पाकिस्तान में कोई भी नहीं पढ़ता, लाइक जेनेटिक्स का जर्नल है, लाइक नेचर में मुख्तलिफ जो जेनेटिक्स से रिलेटेड आर्टिकल्स छपते हैं, उन लोगों को बहुत सारी जगहों पे हम कोडिंग के चक्कर में, अजीबो गरीब अल्फाबेट्स के चक्कर में, मुश्किल होने के चक्कर में हम लोग नहीं पढ़ते और छोड़ देते हैं, लेकिन वो फ्यूचर ऑफ साइकाइट्री है। ये एक चीज़ है कि एक जब भी कुछ हम कनेक्शन को डिमार्केट करते हैं तो एक चीज बनती है जो एज है, उसको हम नोड बोलते हैं, और एक उस एज के दरमियान के साइडों पे जो लकीरें हैं उसको हम एज बोलते हैं। सो ये नोड है और ये दोनों हाथ की उंगलियां एज हैं। एज और नोड का कॉन्सेप्ट कनेक्टोमिक्स में जरूरी है। कहां पे जोड़ है, जो जोड़ है वो नोड है, और कहां पे वो धागा है वो एज है। ठीक है, जब भी हम किसी कनेक्टोमिक्स को डिस्क्राइब करेंगे तो हम पाथ बयान करेंगे फ्रॉम वन नोड टू अनदर नोड विद एजेस कनेक्टिंग द नोड्स, उसको हम पाथ बोलेंगे। सो नोड जहां पे जोड़ है, एज जो फ्लो हो रहा है, एक नोड से दूसरी नोड तक एज है, और जब चंद नोड्स के दरमियान एजेस कनेक्ट होंगे तो वो कनेक्टोमिक्स है, और वो कनेक्टोमिक्स जो है, कनेक्टिविटी जो है, वो बिहेवियर को डिस्क्राइब करती है। अभी तक जो चीज बोली वो अगर कुछ थोड़ी बहुत समझ आ गई है तो गुड, नहीं आई तो मुझे फिर बता दीजिएगा, मैं दोबारा ही करा दूंगा। दिस इज द टॉपिक फॉर फ्यूचर साइकाइट्री, दिस इज द टॉपिक फॉर एग्जाम, सो प्लीज मेक श्योर दैट यू अंडरस्टैंड इट। Somebody has raised the hand, so what? Yes, what? Go ahead. सवाल पूछना है। वो पहले मैंने हैंड रेस किया था जब आप पूछ रहे थे तो समझ आ रहे हैं उसके लिए, और अभी एक क्वेश्चन है, ये जो आप नोड और एज एक्सप्लेन कर रहे हैं, ये क्या जो एजेस हैं ये न्यूरॉन्स को प्रेजेंट कर रहे हैं? कैन यू प्लीज एक्सप्लेन दिस? और जो नोड्स हैं वो क्या न्यूरॉन्स के कनेक्शन है आपस में या क्या? गुड, वेरी गुड, ये सवाल अच्छा सवाल है। इसकी डिस्क्रिप्शन ये है, जब भी हम कनेक्टोमिक्स की बात करते हैं, जैसे मैंने पहले बताया कि हम अंडरस्टैंड करना चाहते हैं कि एक टोपोग्राफिकल स्ट्रक्चर है, मसलन ये पेन है, ठीक है, इस पेन की एक टिप है और एक ये पिछले वाला बैक वाला एरिया है, इसके ये जो दोनों एजेस हैं, एक यहाँ का जहां से ये शुरू हो रहा है, एक वहां जहां ये खत्म हो रहा है, इन दोनों को हम नोड्स बोलेंगे, और जो इसके दरमियान वाला ये हिस्सा है इसको हम एज बोलेंगे। सो हर न्यूरॉन के अंदर फर्दर जब कोई चीजें साइनैप्स की तरफ जा रही हैं या एक्सॉन्स की तरफ जा रही हैं या डेंड्राइट्स की तरफ जा रही हैं, सो उसका एक सिरा एज है और दूसरा सिरा एज, एक सिरा नोड है और दूसरा सिरा नोड है, और वो एक्सॉन और डेंड्राइट्स के बीच में जो धागा है वो जो है वो एज है। अब ये किस लेवल पे है, ये उससे भी अंदर के लेवल पे है, जो आप देख रहे हो नोड्स और एजेस की जो मैं बात कर रहा हूं वो न्यूरॉन्स के अंदर की बात है। न्यूरॉन्स के अंदर जो सेल्स हैं, सेल्स के अंदर जो साइनेप्टिक कनेक्शंस हैं उसकी बात है। सो ये आप ये समझ लें कि ये माइक्रो लेवल ऑफ सेलुलर स्ट्रक्चर, इसीलिए मैंने वो एक डेफिनेशन ऊपर एक पिक्चर दिखाई थी, सॉरी ये मैं पिक्चर को नहीं मिस कर रहा हूँ, आई एम सॉरी, इसका मूवमेंट में प्रॉब्लम है। ये जो पिक्चर है इसमें जब हम बात करते हैं जीन्स की, तो जीन्स इज अ कलेक्शन ऑफ सम प्रोटीन्स,
जीनोम इज द कलेक्शन ऑफ सम प्रोटीन्स, फ्यू जीनोम्स कनेक्टेड टूगेदर मेक्स अ जीन, फ्यू जीन्स कनेक्टेड टूगेदर मेक्स अ स्ट्रक्चर, देन फ्यू स्ट्रक्चर्स कंबाइंड टूगेदर मेक्स अ सेल, few cells combined together makes an organ, and few organs combined together makes a human. Connection samajh aaya? Yes. So it's not something, ye macrolytic nahi hai, jo main durbeen se, microscope se dekh lunga. Ye microscope se aage wala cheez hai. माइक्रोस्कोप से मैं सेल देख लूंगा, सेल की जो मजीद आगे की चीजें हैं, जो उसके अंदर मजीद सोफिस्टिकेशन है, वो मैं माइक्रोस्कोप से नहीं देख सकता. उसको देखने के लिए मुझे टेस्ला, 3 टेस्ला से बड़ी एमआरआई मशीन्स चाहिए, या पेट स्कैन्स चाहिए, या स्पेक्ट स्कैन्स चाहिए, और उनको देखूंगा तो फिर अपने बिहेवियर्स को और इमोशंस को कनेक्ट करके अंडरस्टैंड करूंगा. Okay, sir. Thank you. Yes, sir. I know it's a difficult topic to understand. Again, ये एक दिन में नहीं समझ आएगी. I can understand that, but आप इस चीज को थोड़ा सा समझने की कोशिश करें. जैसे मैंने कंप्यूटर की मिसाल आपको दी है, जैसे मैंने अपने को ब्रेन, इसी तरह मैं ब्रेन की मिसाल दे रहा हूँ. ये ब्रेन के, ये जो हमारी स्कल है, इसके अंदर जो ब्रेन है वो एक बड़ा स्ट्रक्चर है. उस ब्रेन के अंदर सेल्स हैं, और उन सेल्स के अंदर मजीद कंपोनेंट्स हैं, जिसमें माइटोकॉन्ड्रिया है और बाकी सारी चीज़ें. फिर उसमें एक इलेक्ट्रिकल ग्रेडियंट जनरेट करने वाली चीज़ है, जो साइनैप्स के अंदर इलेक्ट्रोकेमिकल ग्रेडियंट को मूव कराती है. जैसे हमने न्यूरोट्रांसमीटर्स की बात की है, मुख्तलिफ नोड्स के ऊपर मुख्तलिफ न्यूरोट्रांसमीटर्स हैं, जो मुख्तलिफ एजेस में फ्लो करते हैं. उनका फ्लो वेरी करता है. वो उसी तरह हैं कि कुछ एजेस में नाले की तरह गंदा पानी है, कुछ एजेस में दरिया की तरह तेज पानी है, और कुछ एजेस जो हैं वो समुंदर की तरह पानी के ढेर हैं. सो वही चीज ऊपर वाले ने हमारे इसके अंदर डाल दी है, और जब इसको आप इस बेसिस पे अंडरस्टैंड करने की कोशिश करते हैं तो आपको अंदाजा होता है कि ये इंसानी दिमाग इतना कॉम्प्लेक्स क्यों है. इतना कॉम्प्लेक्स है तो उसमें कॉम्प्लेक्स बिहेवियर्स हैं, और उन कॉम्प्लेक्स बिहेवियर्स की पीछे बैकग्राउंड है और एटियोलॉजी है, और फिर उसके मुख्तलिफ, हम उसको साइकाइट्री को लपेटना चाहें आप आराम से लपेट दें, ये दिस इज स्किज़ोफ्रेनिया, एंटीसाइकोटिक दो भगा दो, लेकिन साइकाइट्री को डिटेल से देखना शुरू करो तो पूछो कि जो स्किज़ोफ्रेनिया में ए लोगिया हो रहा है, या एब्सेंस ऑफ स्पीच है, या म्यूटिज्म है, वो किन न्यूरोट्रांसमीटर्स से हो रहा है, किन टोपोग्राफिकल स्ट्रक्चर्स में हो रहा है, उसमें कौन सी नोड्स और एजेस शामिल हैं, मैं उसको ठीक करूं और ए लोगिया ठीक हो जाए और स्किज़ोफ्रेनिया करेक्ट हो जाए. साइंस हमें साइकाइट्री की अब इस तरफ लेके जा रही है, और अगर हम इस तरफ चलेंगे तो हम अच्छी साइकाइट्री खेलेंगे. फिर मैं, हम देखेंगे ना कि जी यहाँ पे ये शख्स ने हाथ यहाँ क्यों मारा, ऐसे क्यों मारा, तो मैं अंडरस्टैंड करूँगा, ओके फाइन, इसके फलां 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 एजेस और नोड्स और कनेक्टोमिक्स को अंडरस्टैंड करूँ, उसको करेक्ट करूं, और वो यहां मारना बंद कर दे और रिलैक्स होकर आराम से बैठ जाए. दिस इज व्हाट विल बी साइकाइट्री इन टाइम्स टू कम, एंड दिस इज व्हाट आई वांट यू टू अंडरस्टैंड. गॉट इट? यस सर, थैंक यू. कुछ पल्ले पढ़ा, कुछ थोड़ा सा. अब इसी के आगे, अब ये चैप्टर जो है, ये मैंने पूरा चैप्टर आपको नटशेल में बताया है. पढ़ सको तो पढ़ लो, नहीं पढ़ सको तो एटलीस्ट जो मैंने कहा है इसको समझ के उसको देखने की कोशिश करो, ताकि एग्जाम में अगर सवाल आए या किसी भी लेवल पे कोई एकेडमिक डिस्कशन में अगर कोई बात आती है, देन यू शुड बी एबल टू अंडरस्टैंड दिस. नाउ कनेक्टिंग कनेक्टोमिक्स टू न्यूरोट्रांसमीटर्स एंड सिग्नलिंग,
दिस इज अनदर इम्पॉर्टेंट डोमेन्स. अब पहले हम समझते थे कि जो न्यूरोट्रांसमीटर्स हैं वो पांच किस्म के मोटे मोटे, डोपामिन, सेरोटोनिन, एसिटाइलकोलीन, ठीक है, वो पांच छह. अब हमें ये पता चल रहा है कि न्यूरोट्रांसमीटर्स की तो बेशुमार और भी किस्में, मसलन एमाइंस हैं जिसमें डोपामिन, नॉरएड्रेनालिन, 5-हाइड्रोक्सीट्रिप्टामीन, हिस्टामीन, मेलाटोनिन एंड एसिटाइलकोलीन. देन अमाइनो एसिड्स, गाबा, ग्लूटामेट एंड ग्लाइसिन. देन न्यूरोपेप्टाइड्स, सब्सटेंस पी, ल्यू एंड मेट एनसेफलिन, गैलानिन, ऑरेक्सिन. देन प्यूरीन्स, एडेनोसिन एंड एडेनोसिन ट्राइफॉस्फेट. इनमें से एटीपी आपने फिजियोलॉजी में बहुत पढ़ा अंडर ग्रेजुएट लेवल पे. देन न्यूरोट्रोफिक फैक्टर्स जिसको हम BDNF बोलते हैं या NGF बोलते हैं. BDNF इज ब्रेन डिराइव्ड न्यूरोट्रोपिक फैक्टर्स. देन NGF नर्व ग्रोथ फैक्टर, ठीक है. देन IGF इंसुलिन लाइक ग्रोथ फैक्टर. देन VEGF वास्कुलर एंडोथेलियल ग्रोथ फैक्टर. नाउ ऑल ऑफ दीज फैक्टर्स दे आर कनेक्शंस और कॉम्बिनेशन ऑफ सम अमाइनो एसिड्स which can trigger some reactions in some form leading to some kind of an outcome in behaviors emotionally, physically or otherwise. ठीक है. So हमारी memory जब हम 3 साल की उम्र के होते हैं till the time हम मरते हैं या हमें dementia हो जाता है तब तक हर दुनिया की चीज इस जगह पे इकट्ठी होके समा रही है. क्यों समा रही है, कैसे समा रही है? This is how it is happening. Cytokines, interleukin, and tumor necrosis factor. Then chemokines, CC chemokines or CX chemokines. Then endocannabinoids, anandamide, 2-archidinol glycerol. Then gases, nitric oxide and carbon monoxide. All of these chemical classes are the neurotransmitters in the brain. Have you ever heard that carbon monoxide is one of the neurotransmitters in the brain? Here is the evidence. It's a textbook reference. Examples of neurotransmitters in the brain: nitric oxide, carbon monoxide, anandamide, 2AG, CC, CXC, interleukins, tumor necrosis factors, VEGF, IGF, BDNF, NGF, ATP, they are all neurotransmitters. And all neurotransmitters means the transmitters, a molecule classified as a neurotransmitter, if it is localized in neurons, released from the nerve terminals, and often the soma, which is the body. Sorry. Okay, dendrites as well owns membrane depolarization and exerts physiological and molecular effects through acting on postsynaptic receptors. So, वो neurons के अंदर एक ऐसी चीज जो जब वहां से निकलती है तो वो trigger के तौर पर act करती है और कुछ chemical reactions बनाती है और उन chemical reactions के basis पे कुछ होता है. वो क्या होता है? Psychiatry में मेरी उंगली की मूवमेंट होती है, मेरी आंखों की मूवमेंट होती है, मैं बात करते वक्त पलकें झपकता हूँ, मैं हर वक्त आंखें क्यों झपकता हूँ, मैं आंखें कम क्यों झपकता हूँ, मैं आंखें ज्यादा क्यों झपकता हूँ, सब कुछ यहां से है. मैं अपने हाथों को हिलाता क्यों हूं, कम क्यों हिलाता हूं, ज्यादा क्यों हिलाता हूं, साइड पे क्यों हिलाता हूं. कामरान साहब बात करते हुए अल्लाह का नाम लेकर शुरुआत क्यों करते हैं, डॉक्टर नासिर आपको पढ़ाते हुए आगे पीछे क्यों हिलता है, हर चीज की एक्सप्लेनेशन इन न्यूरोट्रांसमीटर के बेसिस पे है. और अल्लाह ताला ने हर चीज को एक खास सीक्वेंस में बनाया है. जितना पढ़ोगे, जितना समझोगे, कंफ्यूजन बढ़ेगी लेकिन अंडरस्टैंडिंग के साथ साथ ग्रिप भी बढ़ेगी. गॉट इट? ओके, थोड़ा सा और आगे चलते हैं, एक पेज और कराऊंगा फिर रोक दूंगा, ठीक है. तंग कर दिया बहुत ज्यादा, मुश्किल चीजें पढ़ा दी. ओके, पेज नंबर
124, ओके अगला पेज। अच्छा ये वाली डायग्राम भी बनानी थी लेकिन बतानी थी, लेकिन मैं इस डायग्राम पे आऊंगा। ए न्यूरो ट्रांसमीटर ट्रांसपोर्टर्स, ठीक है। अब हर न्यूरो ट्रांसमीटर को ले जाने के लिए एक अलहदा गाड़ी मौजूद है। सो खुदा की कुदरत देखो कि उसने किधर किधर से क्या क्या चीजें किस तरह से बनाई, इसीलिए इस इंसान को अभी तक कोई समझ नहीं पाया। हर न्यूरो ट्रांसमीटर को एक जगह से दूसरी जगह तक ले जाने के लिए एक गाड़ी अवेलेबल है जिसको ट्रांसपोर्टर बोलते हैं। डोपामिन के लिए डैट है, नॉरएड्रेनालिन के लिए नेट है, सर्ट सेरोटोनिन के लिए सर्ट है, गाबा के लिए गैट वन गैट टू गैट थ्री है, बीजीटी वन है, ग्लूटामेट के लिए ईट वन ईट टू ईट थ्री ईट फोर ईट फाइव है, ग्लाइसिन के लिए ग्लिट वन ग्लिट टू है, एस्टाइलकोलाइन कोलीन के लिए सीएचटी है, और वेसिकुलर न्यूरोट्रांसमीटर्स के लिए वीएमएटी वीएमएटी वी टू वीजीएटी वगैरह वगैरह वगैरह। ये सारे याद करने की जरूरत नहीं है, लेकिन इसको समझने की जरूरत है कि एक तो न्यूरोट्रांसमीटर्स नए जो ऐड हो गए उनको जहन में रखें। सो आगे आने वाले वक्तों में ऐसी दवाइयां आएंगी जो कार्बन मोनोऑक्साइड को रेगुलेट करेंगी और आपका डिप्रेशन ठीक हो जाएगा। आने वाले वक्तों में ऐसी दवाई आएगी जो नाइट्रिक ऑक्साइड के तौर पर इस्तेमाल होगी और आपका एग्रेशन ठीक हो जाएगा। यू नेवर नो, ठीक, इन टाइम्स टू कम दिस कैन हैपन। And all of these neurotransmitters have their cars and vehicles which transport them from one place to another place. The anti-convulsant effect of tiagabine is likely mediated by blockade of GAT1, and there is much scope for new GABA uptake inhibitors of as yet unclear utility. Glycine, another inhibitor amino acid transmitter, also has a specific transporter located preferentially on the plasma membranes of glial cells in the forebrain, GLIT1, and neurons of the hindbrain and spinal cord, GLIT2. So, kis gaadi mein baith ke main ek jagah se dusri jagah tak ja raha hoon, wo gaadi bhi decide karegi ke mere reactions kya honge. Agar mera dopamine DAT pe ja raha hai, to kya hoga? और अगर मेरा गाबा गैट वन पे जा रहा है तो क्या होगा, और गैट थ्री में जा रहा है तो क्या होगा, अगर मेरा ग्लूटामेट ईट वन में जा रहा है तो क्या होगा और ईट फोर पे जा रहा है तो क्या होगा। हर चीज फर्क करेगी, इट्स अ होल न्यू डोमेन एंड इट्स ऑल रिलेटेड टू साइकाइट्री। दिस इज नॉट न्यूरोलॉजी, दिस इज नॉट एनी अदर स्पेशलिटी, दिस इज साइकाइट्री। आगे कहता है, the antipsychotic potential of glycine transport inhibitors has been under investigation because this action is associated with pro-cognitive effects and symptoms of schizophrenia appear linked to low NMDA receptor function. Now the new class of antipsychotics will be NMDA receptor functioning modulator, और उससे हो सकता है स्किज़ोफ्रेनिया के बहुत सारे सिम्टम्स ट्रीट हो जाएं। सो दिस इज आने वाले वक्तों में, राइट। ये उसकी एक्सप्लेनेशन छोटी छोटी सी मैं एग्जांपल के तौर पे पढ़ के सुना रहा हूँ। पढ़ सको ये चैप्टर, पढ़ो, इंटरेस्टिंग चैप्टर है, आपकी विजन को ब्रॉड कर देगा अगर समझ आए। ना समझ आए कोई घबराने की जरूरत नहीं है, जो मोटे मोटे कॉन्सेप्ट मैं बता रहा हूँ सिर्फ इसको अंडरस्टैंड कर लें। In times to come, the psychiatry will be like this. In times to come, the psychiatry will change, right? Last, neuropeptides, neurotransmitter receptors, एक graph table और दिखाऊंगा और फिर उसको हम sum up कर देंगे. Okay, नहीं मैं आगे चल गया. 125 page. 123, 4 and 5. Okay, I will be able to see it here. Yeah. Examples of families of neuropeptides. अब neuropeptides के बारे में हमने बड़ा कुछ सुना है। एक शख्स ऑफीम क्यों खाता है, वो हेरोइन क्यों पीता है, वो चर्स क्यों पीता है,
बेंजोडाइजिपिन का एडिक्ट क्यों हो जाता है, वो गैम्बलिंग क्यों करता है, उसको इम्पल्स कंट्रोल डिसऑर्डर्स क्यों होते हैं, लॉट्स ऑफ थिंग्स आर एक्सप्लेन ऑन द बेसिस ऑफ द न्यूरोपेप्टाइड्स. ओपियोइड पेप्टाइड्स ल्यू एनसेफलिन, मेट एनसेफलिन, डाइनॉर्फिन, बीटा एंडोर्फिन, नोसीसेप्टिन. कहते हैं जी अगर आप वॉक करें और एक्सरसाइज करें तो आपके एंडोर्फिन्स एनहांस होते हैं जिससे आपके मूड में खुशी का इजहार होता है, राइट. सो दिस इज अगेन रिलेटिंग एंडोर्फिन्स विद दैट. टैकीकाइनिन सब्सटेंस पी, न्यूरोकाइनिन ए, न्यूरोकाइनिन बी. सो कहते हैं जिसके अंदर पेन की टॉलरेंस खराब होती है उसमें सब्सटेंस पी ऑल्टर होता है. हाइपोथैलेमिक रिलीजिंग फैक्टर्स, थायराइड का हार्मोन है, ग्रोथ हार्मोन है, सोमैटोस्टैटिन है, आपने सब पढ़े हुए. गट ब्रेन पेप्टाइड्स, क्यों हमारे मरीजों में ज्यादातर गैस और गोला सर को चढ़ता है, क्यों हमारे मरीजों में एब्डोमिनल सिम्टम्स बहुत सारे होते हैं और वो गैस्ट्रोएंटरोलॉजिस्ट को साल हर साल दिखाते हैं और वो ठीक नहीं होते, क्योंकि उनके गट ब्रेन पेप्टाइड्स ऑल्टर होते हैं, क्योंकि उनमें गैलानिन और न्यूरोटेंसिन और न्यूरोपेप्टाइड्स और वेजो इंटेस्टिनल पॉलीपेप्टाइड की एबनॉर्मैलिटीज होती हैं. सो उनको साइकियाट्रिस्ट की जरूरत है, उनको फिजिशियंस की जरूरत नहीं है, सारे फिजिशियंस मिलके मुझे मारेंगे. ओके, सो दिस इज व्हाई वी हैव टू एक्सप्लेन द बिहेवियर. एनी क्वेश्चन सो फार? ओह, इट्स बिन 55 मिनट्स, इट्स बिन लॉन्ग, आई एम सॉरी. मैं यूजुअली 40 मिनट पे क्लास रोक देता हूँ, लेकिन एनीबडी एनी क्वेश्चन.